हेलो फ्रेंड नमस्कार पीके ओडिशा जॉब यूट्यूब चैनल रे आपन को स्वागत। आज आम जानिबा रेलवे तरफ एक न्यू रिक्वायरमेंट आसी एथिरे केते गुडी पोस्ट वैकेंसी रहिबो एवं एथिरे लास्ट डेट केबे रहिछि एवं केउ माने याको अप्लाई करि परिबे ताई वीडियो माध्यम रे आपन को मु फुल डिटेल्स रे कहि देबी। वीडियो को आपन जमारो भी स्किप करंतु नाही। चलंतु वीडियो को आरंभ करिबा। देखो फ्रेंड आपण आउ एक रेलवे तरफ निजुक्ति आसी जाइए। देखो फ्रेंड यार ऑर्गेनाइजेशन नेम रही देखो रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा। देखो यार जॉब टाइप टी परमानेंट जॉब रही यार कैटेगरी देखो ओडिशा गवर्नमेंट जॉब रही। नेम ऑफ द पोस्ट देखो फ्रेंड ग्रुप बी पाई पोस्ट वैकेंसी रही और ग्रुप सी पाई पोस्ट वैकेंसी रही जहाँकि आपंकर वायरस पोस्ट रहिबो। देखो फ्रेंड यार एप्लिकेशन मोड कौन रही ऑफलाइन रही। जदि आप जॉब पर आवेदन करूँ आप स्पीड पोस्ट कि रजिस्टर पोस्ट द्वारा यह आवेदन करें। हो कैन अप्लाई देखो फ्रेंड ऑल ओडिशा कैंडिडेट ओडिशार समस्त जिलार पिला यह आवेदन करें। देखो फ्रेंड जॉब पोस्टिंग टी आपणकर ओडिशा भुवनेश्वर ही यार लास्ट डेट रही देखो 23 मे 2023। जदि आपड़ ये जॉब पर इंटरेस्ट अच्छा ताहले आपण 23 मे 2023 पूर्व ही आपण आवेदन करें। जेंडर देखो यार फ्रेंड बोथ मेल एंड फीमेल रही जहाँकि उभय पुरुष एवं महिला ये जॉब पर आवेदन करें। देखो फ्रेंड ये जॉब टी को अप्लाई करने एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सब रही। देखो फ्रेंड जदि आप 12th पास करेंगे सहित आप 12th 50% मार्क रखिथे ताहले आप जॉब पर आवेदन करें। मैट्रिक पिला माने या आवेदन करें। मैट्रिक सहित ITI टेक्निकल जदि आप कर आवेदन करें। देखो फ्रेंड एथिरे एज लिमिट कौन रही आपको कहीदे। देखो फ्रेंड मिनिमम एज रहिबो 18 वर्ष एवं मैक्सिमम एज रही 25 वर्ष। जदि आपणकर 18 ରୁ 25 वर्ष मध्य होता है ताहले आपन को ये जॉब पर आवेदन करें। देखो फ्रेंड यार एज काउंटिंग रही जहाँकि 1/7/2023 काउंटिंग रहिबो। जदि आपणकर 1/7/2023 काउंटिंग हेले 18 ରୁ 25 वर्ष मध्य होता है ताहले आपण ये जॉब पर आवेदन करें। ता सहित अतिरिक्त एज रिलैक्सेशन रही जहाँकि OBC कैंडिडेट मानक 3 वर्षर एज रिलैक्सेशन रहिबो एवं SC ST कैंडिडेट मानक 5 वर्षर एज रिलैक्सेशन रहिबो एवं एक्स सर्विसमैन मानक 5 वर्षर एज रिलैक्सेशन रहिबो। PWD फिजिकल हैंडिकैप SC ST कैंडिडेट मानक 15 वर्षर एज रिलैक्सेशन रही। आपड़ जदि ये जॉब टी को अप्लाई अप्लाई करने समय यार एप्लिकेशन फी केते कौन रही डिटेल्स रही मुझे डिटेल्स रे कहीदे। देखो फ्रेंड जनरल कैंडिडेट मैंने जदि अप्लाई करें 500 टंका पे करने पड़ो एवं EWS कैंडिडेट मैंने जदि अप्लाई करें 500 टंका देवाई पड़ो एवं OBC कैंडिडेट पिला माने जदि अप्लाई करें एप्लिकेशन फी 500 टंका रहिबो। जदि PhD कैंडिडेट मैंने जदि अप्लाई करें 250 टंका एप्लिकेशन फी रहिबो एवं SC ST कैंडिडेट मैंने जदि अप्लाई करते 250 टंका एप्लिकेशन फी रही। देखो फ्रेंड अप्लाई करने समय आपंकर क्यों डॉक्यूमेंट गुड़िक आवश्यक पड़ो ताहा मुझे आपको कहीदेवी। कहवा आगु आपको मुझे कही रखुच्छी जदि आप आम चैनल टी प्रथम थर पर आसता ताहले आम चैनल टी सब्सक्राइब करूँ एवं पाखर थिया बेल आइकन टी प्रेस कर दिंतु जहाँफल कि एमतीका जॉब रिलेटेड वीडियो नोटिफिकेशन सर्वप्रथम आप पाइपर। देखो फ्रेंड जिते बड़े आप अप्लाई करते आपणकर +2 पास सर्टिफिकेट जहाँकि मार्कशीट जेरक्स रहित आपड़ जदि 10th लेवल जदि आप अप्लाई करुँच 10th सहित आप ITI करते आप ITI सर्टिफिकेट मेंशन करेंगे। ताहले देखो कास्ट सर्टिफिकेट रही जदि आपणकर कैटेगरी SC कि ST होता है ताहले आप कास्ट सर्टिफिकेट मेंशन करेंगे। जदि आपणकर अदर कास्ट होता है ताहले आपणकर कास्ट सर्टिफिकेट कौन आवश्यक ना। सहित आपणकर आधार कार्ड एवं रेसिडेंट सर्टिफिकेट सहित आपणकर पासपोर्ट साइज फोटो। देखो फ्रेंड यार एप्लिकेशन डेट ऑलरेडी स्टार्ट हो जाइए एवं यार एप्लिकेशन लास्ट डेट रही 23 मे 2023 जहाँकि आपको मुझे कहीदे। जदि आप जॉब पर इंटरेस्ट अच्छा ताहले आप 23 मे 2023 पूर्व ही ये जॉब पर आवेदन करें। आशा करुँची वीडियोटी आपको भल लगी। जदि आपको वीडियोटी भल लगी थाए ताहले आप वीडियो गोटे लाइक कर दिंतु सांगसाथी मान सहित शेयर कर दिंतु।
ରହିଲି। ଜୟ ହିନ୍ଦ, ଜୟ ଭାରତ।